इस वीडियो में हम इस गाड़ी का जो इंजन है उसको रीबिल्ड करेंगे। तो अब हम इंजन को असेंबल करेंगे स्टेप बाय स्टेप। मैं आपको बताता रहूँगा किस तरीके से इंजन की असेंबलिंग होती है। इंजन आप देख सकते हैं कंप्लीट हो चुका है। पाइपे वूपे वायरिंग इंजेक्टर रेल कंप्लीटली सारा फिट हो चुका है। लगाओ सेल्फ। तो आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है और गाड़ी का आप साउंड देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ है और गाड़ी में कोई बैक कंप्रेशन की प्रॉब्लम नहीं है। आप देख सकते हैं